सो गाइस, आप अगर दुनिया की कोई भी रिंगटोन्स या फिर कौन नोटिफिकेशन टून्स अपने फोन में फ्री में सेट करना चाहते हो तो वीडियो खास आपके लिए। सज के संवर के चपया बेलुए रानी दिनवे में मना। सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? आई होप सब बढ़िया। तो आज हम आपके लिए लेके आएंगे बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो। चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करने से पहले आप अगर मेरे यूट्यूब चैनल बनाए तो प्लीज़ टेक्निकल ब्लॉगर को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। जो मेरी वीडियो देख रहे हैं सो लाइक कमेंट और शेयर कीजिए, और मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए क्योंकि यहाँ पे मैं रेगुलर अपडेट करता रहता हूँ। तो चलिए मैं बता देता हूँ। सिंपली आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी होगी जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। इसे ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद ये कुछ परमिशन मांगेगा तो अलाउ कर देनी है, परमिशन दे देनी है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारी नोटिफिकेशन ट्यून यहाँ पे मिल जाएंगी। आप चाहे तो यहाँ पे प्ले करके भी देख सकते हैं। इसकी खास बात जो कि है, यहाँ पे मैं एक वाटर वाली अगर रिंगटोन में लगाना चाहता हूँ अपने फ़ोन में, या फिर कौन नोटिफिकेशन ट्यून अपने फ़ोन में सेट करना चाहता हूँ, तो आपको सेट करने के लिए सिंपली चेंज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे ये लोडिंग लेगा थोड़ी देर, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारी वाटर वाली ही रिंगटोन आपके सामने आ जाएंगी और नोटिफिकेशन ट्यून आ जाएंगी। यहाँ पे एक नहीं बहुत सारी हैं। ये प्ले करके भी आप देख सकते हो। अगर आपको कोई दूसरी पसंद आ रही है तो आप यहाँ पे उसे प्ले करके देख सकते हो, और उसे चेंज वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसी प्रकार की ठीक उसी प्रकार की बहुत सारी रिंगटोन्स आप देख सकते हो। अब यहाँ से भी आप प्ले करके देख सकते हो। और अगर आपको अपने फ़ोन में वो रिंगटोन सेट करनी है तो सिंपली आपको सेलेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, और देख सकते हैं बस भैया एसएस हो गया, और ये फिर आपके फ़ोन में सेट हो जाएगी। तो ऐसे ही आप भी इस ऐप से अपने फ़ोन में रिंगटोन सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर कहो रिंगटोन या फिर नोटिफिकेशन टोन सेट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो कैसी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट करके जरूर बताइएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।